आप सब लोग। आज मॉर्निंग में उठकर मैंने बाहर का मौसम देखा, काफी ज्यादा प्यारा था। हल्की हल्की ठंडी हवा चल रही थी। मैंने कुछ देर मौसम को एंजॉय किया, ये मौसम काफी प्यारा था। फिर मैं नीचे आई, मैंने देखा आपी नाश्ता बना रही थी। नाश्ते में आज था पराठा और साथ में दाल। आपी ने सालन को भी गर्म होने के लिए रख दिया था। मैंने बस फिर अपना नाश्ता किया। नाश्ता करने के बाद मामा के लिए मैं ले आई रस, क्योंकि मामा का आज नाश्ता करने को दिल नहीं था। आपी ने चाय बनाई, मैंने रस प्लेट में डाले और मामा को नाश्ता दिया। दोपहर होते ही आपी का दिल था मग केक खाने को। आपी ने मग में सारा मटेरियल डाला और इसे ओवन में बेक होने के लिए रख दिया। कुछ ही देर में हमारा केक बनके रेडी था। केक काफी टेस्टी था। फिर मैं बाहर से ले आई कुरकुरे और साथ में मैंने पी पेप्सी। आपी के लिए मैं लेके आई थी आइसक्रीम, जो काफी टेस्टी थी। दोपहर होते ही मामा ने खाना बनाया। खाने में आज मामा ने बनाया पुलाव, जो काफी टेस्टी था। ये बहुत ही मजे का था, बहुत मजे का मामा ने बनाया था। आज के व्लॉग में इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब इट। अल्लाह हाफिज।